नमस्कार, संजीवनी में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ दिव्या तिवारी। खांसी एक ऐसी परेशानी जो एक आम सेहत की समस्या से जुड़ी हुई है, लेकिन यही खांसी समय रहते ठीक ना हो पाए तो टेंशन का सबब बन जाती है। हम बात कर रहे हैं खांसी के बिगड़े रूप यानी काली खांसी, कुकर खांसी की। आइए डॉक्टर चौहान से जानते हैं क्यों हो जाती है काली खांसी और क्या है इसका इलाज। तो रोज की तरह आज भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं विश्व प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर प्रताप चौहान। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। शुक्रिया जी। खांसते खांसते आती है खरखराहट की आवाज, खांसते खांसते सांस लेने में होती है परेशानी, खांसते खांसते महसूस होती है उल्टी, खांसते खांसते आता है आंख से पानी, खतरनाक है काली खांसी। चलिए शो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये जानते हैं कि आखिरकार क्यों हो जाती है काली खांसी और ये नॉर्मल खांसी से कितनी अलग है। डॉक्टर साहब, आमतौर पर जो खांसी होती है उससे कितनी अलग है काली खांसी? देखिए, जो नॉर्मल खांसी होती है तो उसमें आमतौर पर जो इन्फेक्शन होता है वो गले में होता है या थोड़ा बहुत फेफड़े में भी जाता है, लेकिन उसकी जो खांसी का जो तरीका होता है वो इतना स्ट्रांग नहीं होता। यानी कि इसको हम काली खांसी या कुकर खांसी, कुकर यानी कि कुत्ते जैसी आवाज उसमें आती है, जैसे कुत्ता भौंकता है उस तरह की आवाज उसमें आती है, इसलिए उसको कुकर खांसी भी कहा जाता है, या उसको पर्टुसिस कहते हैं, या उसको हुपिंग कफ भी कहा जाता है। और कारण की बात करें तो एक इन्फेक्शन है, बॉर्डेटेला पर्टुसिस करके एक जो है इन्फेक्टेंट है, जो हमारे लंग्स में जाता है। खास तौर से जो हमारा पूरा ये जो विंड पाइप है और उससे जो दो अंदर ब्रांचेज हमारे लंग्स में जाती है, वहाँ इन्फ्लामेशन, सूजन वहाँ हो जाती है, वहाँ पर बलगम जम जाता है और वो बलगम सूख जाता है, वो बाहर नहीं निकल पाता है, तो उसके लिए बार बार जो है बहुत जोर से खांसी करनी पड़ती है। खास तौर से बच्चों में हो जाती है, आमतौर पर बुजुर्गों में भी हो सकती है, बड़े लोगों में भी हो सकती है, लेकिन क्योंकि जिन बच्चों में खांसी बार बार होती रहती है तो उनमें कई बार उनकी इम्यूनिटी, खासतौर से रेस्पिरेटरी सिस्टम की इम्यूनिटी उनकी कमजोर हो जाती है और इस प्रकार से ये रोग उनको हो जाता है। डॉक्टर साहब, ये तो आपने हमें बता दिया कि काली खांसी और नॉर्मल खांसी में क्या डिफरेंस है, लेकिन अलग तरीके के कोई सिम्टम्स भी होते हैं क्या काली खांसी के, जिसे हम आसानी से पहचान सकें? जी देखिए, सिम्टम्स जैसा मैंने कहा कि जो हुपिंग कफ, इसको इसीलिए कहा जाता है कि इसमें जो साउंड होता है बड़ा एक अलग प्रकार का साउंड होता है, बहुत जोर लगता है, बड़ा कष्ट होता है, चेस्ट में पेन हो जाता है, गले में दर्द होने लगता है। और आम खांसी में अक्सर आपको कभी कभार ये जो है होगी तो खांसी थोड़ी होगी, गले में होगी, थोड़ा बलगम निकल जाएगा। इसमें जो है इसके साथ साथ फिर श्वास कष्ट भी बहुत होता है, यानी कि सांस लेने में तकलीफ होती है, चेस्ट में पेन होता है, कभी कभार हल्का फीवर भी देखने को मिलता है। तो इस तरह से ये थोड़ा डिफरेंट है, लेकिन बहुत इम्पोर्टेंट है कि इसको थोड़ा समझना चाहिए। कई बारी जो है अगर शुरू में हम लोग इसका प्रॉपर डायग्नोस नहीं करा पाते हैं, पहचान नहीं पाते हैं, तो फिर बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे कि आप बता रहे हैं कि अगर हम कई बार इसे इग्नोर भी कर देते हैं तो कितने वक्त में इसका इलाज कराना जरूरी हो जाता है? देखिए, मैं तो ये कहूंगा कि अगर थोड़ा सा, इसलिए देखिए हमने शो इसीलिए बनाया कि कई बार हम ऐसे ऐसे टॉपिक लेते हैं आपके लिए जो कई बार शायद आपको उसका ज्यादा नॉलेज नहीं होता। खांसी तो सभी को मालूम है, लेकिन ये हम कुकर खांसी, काली खांसी की बात कर रहे हैं तो इसके बारे में बहुत कम नॉलेज होती है। लोग उसको नॉर्मल खांसी समझ के ही इलाज करा रहे होते हैं। तो विद इन ए वीक कम से कम उसका इलाज शुरू हो जाना चाहिए, अदरवाइज फिर वो संक्रामक रोग बन जाता है, फिर दूसरों को भी वो फैल सकता है एंड ऑफ कोर्स तकलीफ आगे बढ़ जाती है। उसके कॉम्प्लिकेशंस फिर ज्यादा देखने को मिलते हैं। फेफड़े में कोई डैमेज हो सकता है, दमा, अस्थमा उसको हो सकता है, वेट लॉस पेशेंट में हो जाता है। कभी कभार उसमें देखा जाता है कि उसका इम्प्लीकेशन या उसका जो इफेक्ट जो है फिर हमारे दूसरे सिस्टम्स पर भी पड़ने लगता है। खास तौर से हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, पेट के अंदर जो है खाना ठीक से ना पचना, वॉमिटिंग सेंसेशन होना, ये सब लक्षण उसमें कॉम्प्लिकेशन के रूप में और देखने को आपको मिल सकते हैं। चलिए, बारी है आज की संजीवनी की, जिसमें डॉक्टर चौहान से जानेंगे काली खांसी से बचने के देसी नुस्खों के बारे में। काली खांसी से बचने के देसी नुस्खों के बारे में, तो क्या है काली खांसी का देसी इलाज, आइए जानते हैं। डॉक्टर साहब बताइए। देखिए, काली खांसी जैसे मैंने कहा कि थोड़ा गंभीर विषय है। मैं आपसे निवेदन करूंगा कि अगर जैसे डायग्नोस होता है तो एक प्रॉपर दवाई जरूर लेनी चाहिए उसकी। और हम तो आपको बार बार कहते हैं कि सेहत का नंबर आपके पास है, जीवा आयुर्वेद की क्लिनिक्स आपके पास हैं, हमारा जो है पूरा सेंटर जिसमें कि हमारे डॉक्टर्स बाई फोन आपको कंसल्टेशन देते हैं, वो आपकी सेवा में हमेशा उपलब्ध है। तो पहले उसको जो है कुछ ऐसा ट्राई मत करिए, सीधा इलाज कराइए, प्रॉपर दवाइयाँ लीजिए उसकी। हाँ, कुछ चीजें, सपोर्टिव चीजें हम बार बार आपको बताते हैं
जिनसे लाभ होता है, काफी लाभ होता है, उनको भी आप प्रयोग करें। ताज़ा अदरक का रस निकाल करके उसमें थोड़ा शहद मिला करके आप रख सकते हैं, उसको सेवन करने से लाभ मिलेगा। लहसुन भी इसमें काम करता है। लहसुन को थोड़ा जूस निकाल करके पानी में, गर्म पानी में घोल के पिएं, या फिर लहसुन को छोटा छोटा काट के दूध में उबाल करके भी पिया जाता है, वो भी काफी फायदा करता है। इसी तरह से मेथी दाना जो होता है उसका थोड़ा काढ़ा बनाएं, उसमें थोड़ा शहद और हल्का सा काला नमक मिला करके आप पिएं, उससे भी लाभ मिलेगा। मूली का रस भी इसमें काम करता है। मूली का रस निकाल लें 2 चम्मच, उसमें 1 चुटकी भर सेंधा नमक डालें और 2 चम्मच ही शहद मिला दीजिए उसमें। वो सेवन करने से भी आपको लाभ मिलेगा। लेकिन जैसा कि हम बार बार कहते हैं कि इसमें काफी तेजी से खांसी होती है, चेस्ट में पेन होता है, पेट में दर्द होता है, तो थोड़ा सा तिल का तेल गरम करके उससे चेस्ट के एरिया में, लोअर एरिया में थोड़ा मालिश करें, थोड़ी सिकाई करें, तो उससे आपको जो पेन होता है, फिजिकली मसल्स आपकी जो बार बार कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, उसमें दर्द होता है, उसमें रिलीफ मिलेगा आपको। दिल्ली से इस वक्त एक कॉलर आरती हमारे साथ जुड़ी हुई है। आरती, बहुत स्वागत है आपका। क्या जानना चाहती हैं आप? सवाल कर सकती हैं डॉक्टर साहब से। जी नमस्कार डॉक्टर। नमस्कार जी। हाँ जी, मैं दिल्ली से आरती बोल रही हूँ। सर मेरी ना सिटिंग प्रोफाइल है, तो मुझे ना 2-4 महीनों से जैसे सर्वाइकल की प्रॉब्लम सी हो गई है जी। गर्दन में अकड़न, इस सब की प्रॉब्लम ज्यादा हो गई है। देखिए, जब आप सिटिंग पोस्चर में रहते हैं, खास तौर से अगर कंप्यूटर पर आप काम करते हैं, तो एक स्वाभाविक रूप से हमारी गर्दन थोड़ी आगे हो जाती है। तो एक तो कोशिश करें पोस्चर अपना ठीक रखने की कोशिश करें, क्योंकि हम लोग हमेशा आपको एक ही बात कहते हैं कि रूट कॉज को पहले समझना है, कारण क्या है। केवल दवाइयों के चक्कर में पड़ जाएंगे कि फलाना ये ट्यूब लगा लो, ये क्रीम लगा लो, ये पेन किलर खा लो, तो आपका काम नहीं हो रहा उससे। आपको जानकर के ये शायद बड़ा आश्चर्य भी होगा कि जो पेन किलर आप खाते हो वो रोग को ठीक नहीं करते, वो केवल आपके पेन को किल कर देते हैं थोड़े कुछ घंटों के लिए। आपको पेन महसूस नहीं होता, आपके ब्रेन में जो कोई हिस्सा है उसको वो एक तरह से वो डिस्कनेक्ट कर देते हैं पेन से, बस इतना काम करते हैं। रोग तो वहीं का वहीं है। तो थोड़ा सा जो है अपनी बुद्धि का प्रयोग भी किया करें। आयुर्वेद में आपको शरण लेनी चाहिए, और आयुर्वेद में ऐसे रोगों के लिए पंचकर्म चिकित्सा बहुत अच्छी है। तो पंचकर्म चिकित्सा आप कराएं। हमारे यहाँ से एक पोटली आती है, पोटली आप मंगा लीजिए, उसको थोड़ा सा जो है लगा करके सेक करें। जिन लोगों को भी गर्दन का दर्द है, कमर का दर्द है, मसल स्टिफनेस है, जोड़ों का दर्द है, ये पोटली बहुत गजब का काम करती है। हमारी क्लिनिक्स पर भी मिलती है और फोन करके भी आप मंगा सकते हैं इसको। तो वो मंगाइए, और साथ में थोड़ा सा जो है खाने पीने में ध्यान रखें, बादी वाली चीजें ना खाएं, और कुछ थोड़ा एक्सरसाइज जरूर करनी है आपको। हर 2 घंटे बाद आप उठ के खड़े होइए, 2-3 मिनट वॉकिंग करिए, थोड़ा अपने कंधों को, गर्दन को थोड़ा घुमाना, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करिए, तो उससे आपकी गर्दन जो है सही रहेगी। अदरवाइज तो होगा क्या, आप जाएंगे डॉक्टर के पास, वो बहुत बड़े बड़े टेस्ट होते हैं, इतनी बड़ी बड़ी फाइलें लोग लेके आते हैं हमारे पास, कई बार तो उनको उठाना ही बड़ा मुश्किल हो जाता है। उसमें दिखाएंगे जी आपका ये C5 C6 में कुछ हो गया है, या L4 L5 में कुछ हो गया है, डिस्क थोड़ी खिसक गई है, ये खत्म हो गया, वो खत्म हो गया है। ज्यादा चक्कर में मत पड़िए, सिंपल रखिए, अपने शरीर को समझिए, अपने सिस्टम को समझिए, अपने सिस्टम के साथ रहिए। उसी को स्वस्थ कहा जाता है आयुर्वेद में। स्वस्थ शब्द का मतलब है जो स्वयं में स्थापित होकर के रहता है। अब हम स्वयं में स्थापित नहीं रहते, आजकल बाहर ही रहते हैं हम लोग, या तो फेसबुक पर पड़े रहते हैं, या व्हाट्सएप पर पड़े रहते हैं, या इंटरनेट पर रहते हैं, या टीवी के अंदर घुसे रहते हैं। तो अपने अंदर रहना चाहिए, तो आप ऑटोमेटिकली ही अपने शरीर को समझना शुरू कर दें। गुजरात से इस वक्त आरती हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। आरती, बहुत स्वागत है आपका। किसकी हेल्थ के बारे में आप जानना चाहती हैं? सवाल कर सकती हैं। हाँ जी, मैं अपने बारे में जानना जैसे मेरे ना आइज में बहुत वीक है, जैसे सब नंबर ना बढ़ते जा रहा है, पहले 2 थी, अब 2.5 से 3 4 ऐसे बढ़ गई है, तो इसलिए कोई उपाय बताओ। जी देखिए, आई साइट जिन लोगों की कमजोर हो रही है और चश्मा लगा हुआ है, या जो अभी और खास तौर से छोटे बच्चों में मैंने देखता हूँ, आजकल युवा लोगों में देखता हूँ, बहुत लोगों की आई साइट वीक हो रही है। तो मैं बार बार आपको ये कहता हूँ कि सबसे पहले आपको कोशिश ये करनी जानने की कि क्यों हो रही है। न्यूट्रिशन की कमी है, लैक ऑफ एक्सरसाइज है, आई केयर आप नहीं करते हैं, या आंखों को आप जो है गलत तरीके से प्रयोग करते हैं। बहुत सारे बच्चे आजकल मैंने देखे हैं, सुनता हूँ मैं कि रात को अपने कमरे में लाइट बंद होती है और मोबाइल में लगे रहते हैं, व्हाट्सएप में पूरा रात लगे रहते हैं। वो बहुत खतरनाक है आपकी आंखों के लिए, क्योंकि रेडिएशन भी जा रहा है और लाइट बड़ी डिम है वहां पर। तो एक तो जिन लोगों को अपनी आंखें सुरक्षित रखनी है, चश्मा का नंबर नहीं बढ़ने देना चाहते हैं, तो आपके लिए खुशखबरी है
जीवा में हमने एक यंत्र बनाया है जिसको हम कहते हैं ध्यान चक्षु। ध्यान चक्षु डिवाइस है, बहुत बढ़िया कारगर साइंटिफिक प्रिंसिपल पर बेस्ड है, पिन होल प्रिंसिपल पर बेस्ड है। उसको लगाने से आपकी जो है आंखों की जो ये रोशनी है, मसल्स को एक्सरसाइज मिलती है, तो आपका ये बहुत अच्छा काम करता है। नंबर 2, आप अपने इंटरनल सिस्टम को भी ठीक करें। कब्ज आपको नहीं होनी चाहिए, त्रिफला चूर्ण आप रात को खाएं। और हमारे यहाँ स्पेशली जो है आयुर्वेद में हमारा खास तौर से जीवा में हमने अलग से एक विभाग बनाया है आंखों के लिए, आई डिपार्टमेंट उसको हम कहते हैं। उसमें हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं उनसे एक बार जरूर सलाह लीजिए। वो आपको कुछ और औषधियां भी भेजेंगे और आपको और हिदायतें देंगे कि किस प्रकार से आप अपनी आई साइट को अच्छा रख सकते हैं। दिल्ली से इस वक्त शहनाज हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। शहनाज, बहुत स्वागत है आपका। क्या जानना चाहती हैं आप, किसके बारे में जानना चाहती हैं? सवाल कर सकती हैं डॉक्टर साहब से। हाँ जी मैम, मुझे अपने मम्मी के बारे में बात करनी थी। जी पूछिए। डॉक्टर ने बताया ना उनकी जो पैरों की नसें है ना, नसों में ना गांठ बन गई है, तो उनका ट्रीटमेंट करवाया था, तो उन्होंने बताया ना कि उन्हें वेरिकोस वेन्स के बारे में बताया है। तो इसका कोई आयुर्वेद में उपचार है? हाँ देखिए, उपचार तो आयुर्वेद में होता है और उपचार आयुर्वेद में हर प्रकार के रोग का होता है, ऐसी कोई घबराने वाली बात नहीं है। लेकिन आप लोगों से मेरा निवेदन बार बार यही रहता है कि कई बार लोग हमारे पास बहुत लेट आते हैं, लास्ट में आते हैं। जैसे कहा आपने, गांठें बन गई हैं। गांठों का मतलब वो जो आपकी वेन्स थी उनमें ब्लॉकेज होने की वजह से ब्लड फ्लो ऊपर नहीं जा रहा था। पहले वो वहाँ कलर चेंज होता है उसका, फिर उसके बाद उसमें थोड़ा फुलाव आता है, थोड़ा वो मोटा मोटा दिखता है वहाँ पर। उसके बाद और ज्यादा आगे जाए तो वो ऐसी मोटी मोटी गांठें बन जाती हैं। तो ये कई साल बाद बनती हैं गांठें। तो अभी तक आप क्या कर रहे थे, ये मुझे समझ नहीं आ रहा। तो मैं सभी से कहता हूँ कि भैया जैसे ही रोग आपको आता है, फर्स्ट आपकी प्रायोरिटी क्या है? जीवा आयुर्वेद। कहीं जाने की जरूरत नहीं। आयुर्वेद में भी जीवा आयुर्वेद में आई है। हम आपको इसलिए कहते हैं क्योंकि हमारे यहाँ जो प्रोटोकॉल्स हैं, जो काम करने का तरीका है, आपका जो फॉलोअप का सिस्टम है, हम आपके साथ रहते हैं। चाहे आपको आराम नहीं भी आ रहा तो भी आपके साथ रहते हैं। गाजियाबाद से प्रदीप हमारे साथ जुड़े हुए हैं। प्रदीप, किसके बारे में आप जानना चाहते हैं? हेल्थ प्रॉब्लम बताकर सवाल कर सकते हैं डॉक्टर साहब से। हेलो जी हेलो डॉक्टर, मेरी वाइफ को ना ओवेरियन सिस्ट की प्रॉब्लम है। अभी मैंने 2-4 दिन पहले अल्ट्रासाउंड करवाया तो उससे पता चला है। देखिए, ओवेरियन सिस्ट आजकल काफी कॉमन हो रहा है, हम देख रहे हैं। यंग लड़कियों में बहुत हो रहा है, अनमैरिड लड़कियों में भी हमने देखा है। तो पहली बात तो ये मैं बता दूं आपको कि काफी बार आपको भी शायद ये सूचना दी जाती है, आप डॉक्टर के पास जाते हैं कि इसका कोई इलाज नहीं है। तो हम आयुर्वेद में ऐसा नहीं मानते हैं। आयुर्वेद में हम कोई इस तरह की बात नहीं करते हैं। हम पहले रोग का परीक्षण करते हैं, फिर रोगी की परीक्षण करते हैं, फिर उसके बाद हम देखते हैं कि कौन से दोष का प्रकोप है, किस धातु में जो है विकृति आई है, स्रोतस का क्या हाल है, अग्नि का क्या हाल है, आपकी इम्यूनिटी की कौन सी स्थिति चल रही है, ओजस का क्या हाल है। सारी चीजों को एनालाइज करने के पश्चात फिर हम आपको सलाह देते हैं। यही खूबी है कि आज पूरे विश्व में जो है आयुर्वेद का प्रचार काफी तेजी से हो रहा है और काफी बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े साइंटिस्ट लोग आयुर्वेद से प्रभावित हो रहे हैं। क्योंकि ये जो चिकित्सा पद्धति है ये बहुत, एक मैं कहूँ, साइंटिफिक है और बहुत ही एक लॉजिकल, एक रैशनल चिकित्सा पद्धति है। तो आपसे मेरा निवेदन है कि थोड़ा सा आयुर्वेद की शरण में आए। आयुर्वेदिक दवाइयों में आपका उपचार मिलेगा। और क्योंकि अभी अभी आपको पता चला इसके बारे में, ज्यादा पुराना रोग नहीं है शायद, तो अच्छी बात है। ज्यादा पुराना रोग अगर नहीं होता तो उसका इलाज जल्दी हो जाता है। इसीलिए हम बार बार आपको कहते हैं कि जैसे ही रोग हो, कोई भी रोग हो, छोटा हो बड़ा हो, जिस तरह का हो, अभी कहीं जाना नहीं है, अभी इधर उधर नहीं भटकना, कहीं हॉस्पिटल नहीं जाना, ये नहीं खाना, वो दवाई नहीं खानी, गोली नहीं खानी, सीधा जीवा में संपर्क करना है, आयुर्वेदिक उपचार करना है। यूपी से अंकित इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अंकित, किसकी हेल्थ के बारे में आप जानना चाहते हैं? सवाल कर सकते हैं डॉक्टर साहब से। हाँ जी, नमस्ते डॉक्टर साहब। नमस्कार जी। डॉक्टर साहब, मैं बहुत परेशान हूँ। मतलब मेरा वेट नहीं बढ़ रहा है। 28 साल का हो गया हूँ, अभी भी 45 किलो ही वजन है मेरा। तो आपको भूख वगैरह ठीक लगती है? भूख वगैरह तो ठीक लगती है, लेकिन बहुत ज्यादा, मतलब जैसे खाता हूँ तो वैसे ऐसा लगता है कि फ्रेश होने जाना है। अच्छा अच्छा, इसका मतलब है कि आपका जो है पूरा पाचन जो है वो ठीक नहीं है। देखिए, वो वजन बढ़ने के लिए पहली चीज आपका पौष्टिक भोजन होना चाहिए। अगर आप जंक फूड खाएंगे और केवल ये जो चीजें आजकल मिलती हैं प्रोसेस्ड फूड, तो उसमें तो कुछ खास न्यूट्रिशन होता नहीं है, टेस्ट केवल होता है उसमें, तो उससे भी आपका जो वजन नहीं बढ़ेगा। और अगर आप पौष्टिक खाना खा रहे हैं
और वो पचता नहीं है ठीक से। जैसा आपने कहा कि खाना खाते समय ही आपको लगता है कि आपको मोशन आ रहा है, मोशन जाना पड़ेगा, दैट इज ए इंडिकेशन ऑफ इनडाइजेशन, कि आपका भोजन ठीक से पच नहीं रहा है। तो पाचन को ठीक करना पड़ेगा। उसके लिए हम एक बहुत बढ़िया नुस्खा भी आपको देते हैं। सौंठ, जीरा, धनिया और सौंफ, ये सब मिला करके बराबर बराबर मात्रा में एक चूर्ण बनाइए और खाना खाने के पश्चात हल्का सा गुनगुना पानी थोड़ा सा लें, ज्यादा नहीं, उसके साथ 1 चम्मच आप दोनों टाइम या तीनों टाइम इसका सेवन करें। तो अगर आपकी भी किडनी में स्टोन है तो घबराइए नहीं, क्योंकि ब्रेक के बाद संजीवनी टिप्स में डॉक्टर चौहान बताने वाले हैं आयुर्वेद से कैसे दूर करें किडनी स्टोन की प्रॉब्लम। साथ ही हेल्थ से जुड़ी अगर आपको भी किसी भी तरह की कोई परेशानी है तो आप हमारे सेहत के नंबर 0129404004 पर कॉल कर आप अपना फोन नंबर जल्द से जल्द रजिस्टर करा सकते हैं। उसके बाद डॉक्टर चौहान के पैनल के डॉक्टर आपको खुद फोन कर आपकी सेहत से जुड़ी परेशानियों को सुलझाएंगे। इसलिए आप कहीं मत जाइए और देखते रहिए अपना मनपसंद हेल्थ शो संजीवनी, ताकि स्वस्थ रहें आप।